हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। नए दिन में नई रेसिपी में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे हरे मूंग की एकदम कुरकुरा टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जो कि बहुत ही कम ऑयल से हम बना के तैयार करेंगे। घर में बच्चों से लेकर बड़े तक सब इसे खाना पसंद करेंगे। ये बहुत ही सिंपल और टेस्टी सी रेसिपी है। बस रात को आपको मूंग को भिगो के रखना है और सुबह 10-15 मिनट में ये नाश्ता आपका बन के तैयार हो जाएगा। आप इसे बनाकर बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। काफ़ी हेल्दी ऑप्शन होता है। तो आप वीडियो को पूरा वॉच जरूर कीजिए और इन मानसून इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिए। वीडियो और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का मज़ेदार सा ब्रेकफास्ट बनाना। देखिए, आज का हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने ये हाफ कटोरी होल मूंग को भिगो दिया था 2-4 घंटे के लिए। यहाँ पर ये अच्छे से भीग कर साइज में थोड़ा सा डबल हो गया है। तो एक बाउल मैंने ले लिया है, इसमें ये मूंग को ऐड कर देते हैं। ये कच्चा ही मूंग मैंने लिया है। यहाँ पर एक बड़ा ऑनियन को मैंने बारीकी से कट करके लिया है, इसको भी ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा ऐड करेंगे हींग। यहाँ पर लिया है मैंने 1 टीस्पून के करीब जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली को मैंने दरदरा कूट के लिया है। यहाँ पर हम रेड चिली पाउडर का यूज नहीं करने वाले हैं, तो तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर ग्रीन चिली बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पर ऐड कर देते हैं। ढेर सारे यहाँ पर लिया है मैंने हरा धनिया। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पर थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है कॉर्नफ्लोर, 2 स्पून के करीब यहाँ पर कॉर्नफ्लोर हम ऐड करेंगे। ये हाथों को मैंने साफ कर दिया है, तो यहाँ पर इसको दबाते हुए हम अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। थोड़ा सा यहाँ पर हाथों से इसको ऐसे प्रेस करते हुए मिक्स कीजिए, ताकि जो आधा यहाँ पर मूंग दाल है वो यहाँ पर क्रश हो जाए थोड़ा सा। पर मैं ना कोई हल्दी पाउडर ऐड करने वाली हूँ और ना ही कोई मसाले। अगर आपको थोड़ा सा मसालेदार खाना है तो यहाँ पर और भी जो स्पाइसेस है रेगुलर के, वो ऐड कर सकते हैं। अभी यहाँ पर मैंने लिया है सूजी हम यहाँ पर 2 स्पून के करीब ऐड करेंगे। ज़्यादा ऐड बिल्कुल भी नहीं करना है। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्रिस्पीनेस इसमें आए, बस इसीलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा सूजी ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर 1 बड़ा स्पून के करीब ऐड करेंगे दही यहाँ पर बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। अभी वापस से इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अभी इस मिक्सचर को हमें 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है ढक के, ताकि सूजी जो है वो अच्छे से यहाँ पर फूल जाए और इसका टेक्सचर भी थोड़ा सा सेट हो जाए। तो यहाँ पर इसको ढक के हम छोड़ देते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये मिक्सचर अच्छे से सेट हो गया है। सूजी भी थोड़ा सा फूल चुका है। तो बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर हमें चाहिए। यहाँ पर आप इसको ज़्यादा गीला गीला बिल्कुल भी मत कीजिए। तो अभी ये मिक्सचर हमारा तैयार है। तो फिर चलिए अभी हमारा टेस्टी सा ब्रेकफास्ट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक अप्पे पैन, और इसमें मैंने सारे होल में सरसों का ऑयल ऐड किया है थोड़ा थोड़ा। तो यहाँ पर ये जो मिक्सचर हमने बनाया था, इसको यहाँ पर ऐड करते जाएंगे 1 स्पून। थोड़ा सा इसे सेट कर करके यहाँ पर सारे होलों को हम भर देंगे। और ये मिक्सचर थोड़ा सा कुक होने के बाद अपने आप ही नाश्ता सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अभी थोड़ा सा ये बिखरा बिखरा सा लग रहा होगा, मगर नाश्ता जैसे ही हमारा कुक होते जाएगा, यहाँ पर अपने आप ही सेट होता जाएगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं नाश्ते को मैंने अच्छे से यहाँ पर फिल कर दिया है। तो यहाँ पर नाश्ते को हम थोड़ा सा ढक देते हैं, क्योंकि कच्चा मूंग हमने यहाँ पर यूज किया है। तो मूंग यहाँ पर थोड़ा सा कुक होना चाहिए। तो यहाँ पर एकदम सीम आंच पर इसको ढके हुए हमें कुक करना है 5-7 मिनट के लिए। 5-7 मिनट हो गया है, तो फिर चलिए अभी देख लेते हैं हमारा नाश्ते को। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये अच्छे से थोड़ा थोड़ा सा कुक हो गया है और अच्छे से यहाँ पर सेट भी हो गया है। तो अभी सारे जो नाश्ते को हम यहाँ पर पलट देते हैं और कितना अच्छा सुनहरी कलर यहाँ पर आया है, आप देख पा रहे होंगे। और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा सा भी बनता है। आपको बस इसे एकदम सीम आंच पर थोड़ा सा ऑयल ऐड करके कुक करना है। तो यहाँ पर अभी सारे जो नाश्ते को हम पलट देते हैं और अभी आपको इसे ढकना नहीं है। ये भिगोया हुआ मूंग है तो ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाते हैं और मूंग को हमें ज़्यादा गलाना भी नहीं है। यहाँ पर जो मूंग का क्रंचीनेस है वो ही नाश्ते का टेस्ट ज़्यादा बढ़ा देता है। तो यहाँ पर हमें अभी इसको खुले में ही ऐसे थोड़ा सा ये नीचे के ओर भी लाइट गोल्डन कलर का हो जाए, इसको कुक कर लेते हैं। देखिए अभी हमारा नाश्ता जो है दोनों ओर से अच्छे से गोल्डन कलर का हो चुका है और इसका कलर बहुत ही अच्छा दिख रहा है और खुशबू भी थोड़ा सा सौंधा सौंधा सा आने लगा है। तो नाश्ता अभी हमारा गर्मा गर्म बन के तैयार है। बहुत ही कुरकुरा और लेस ऑयल हेल्दी ब्रेकफास्ट है। तो आप इसे ज़रूर से बनाइए, घर में इसे बच्चों से लेकर बड़े तक सब खाना पसंद करेंगे। तो रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए और आपके घर में सबको कैसा लगा एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मैं तो चली इसे गर्मा गर्म सर्व करने, आप भी जाइए, बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं और एक न्यू मज़ेदार रेसिपी के संग। तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए और आपका कीमती समय वीडियो को देने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।